Hello everyone, once again welcome you all these online lectures. In the last lecture we have seen about how to calculate the temperature stresses for compound bars in series, and in this lecture we will learn about how to calculate the temperature stresses or thermal stresses for compound bars which are joined in parallel. Now first of all, what is meant by composite bars? As we already know, a section which consists of two or more different materials which are rigidly fixed together at its ends, then that type of material is known as composite section and or composite bars. Now in figure you can look at here. Now in this case, when the two materials are rigidly fixed, then how to find their thermal stresses, how to find their temperature stresses? Now first of all, then we will consider one diagram here. Now in this case there is two materials, that is material 1 and material 2, which are joined together in parallel, and one end is fixed here and other end is free. Okay, now if in such a case what will happen? If the temperature is increased or decreased, then their free deformation in the form of expansion as well as contraction will happen. Okay, consider if the temperature is increased, okay, then the expansion will happen in the materials. Now if I consider the material 1 and material 2, now in the second diagram you can see the material 1, the length of that material 1 is increased, okay, and that increased length is known as free deformation, and in this case we will call it as free expansion. ठीक है, material 1 में क्या हो रहा है? Expansion हो रहा है, तो उस deformation को हम क्या कहेंगे? Expansion कहेंगे, free expansion कहेंगे, and that material, अब material 1 को हमने, मतलब एक particular material है जिसका area, length और modulus of elasticity अलग अलग है, दो materials join किए हैं, तो one material के लिए 1, सेकंड मटेरियल के लिए सेकंड अगर कंसिडर किया, तो डेल्टा एल वन यहाँ पे हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? यानी फ्री एक्सपांशन फॉर दैट पर्टिकुलर बार 1 इज इक्वल टू अल्फा 1 टी एल 1 और एल 1 अल्फा 1 टी. ओके, सिमिलरली इफ आई कंसिडर द सेकंड बार, व्हाट विल हैपन? अगेन आई विल कॉल इट एज फ्री एक्सपांशन फॉर सेकंड बार, देन आई विल राइट इज एज अल्फा 2 TL2. Now here the temperature, that is the increased temperature or temperature change, is same for both the conditions. Yahan pe kya hoga? Change in length or for material 1 ke liye find out ki hai, change in length for material 2 ke liye find out ki hai, free expansion ke liye, lekin temperature jo hai change rahega. In case mein length or kisi case mein length same bhi reh sakti hai ya different bhi reh sakti hai. ठीक है, तो कंपोजिट बार के अंदर हमने यहाँ पे कंसिडर किया है कि लेंथ सेम है और मटेरियल अलग अलग है, तो डिपेंडिंग अपॉन द कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन, अब अल्फा 1 अल्फा 2, एक तो अल्फा 1 ज़्यादा रहेगा अल्फा 2 से, या अल्फा 2 अल्फा 1 से ज़्यादा रहेगा. तो याद रखें, जिस मटेरियल का कोएफिशिएंट ऑफ एक्सपांशन ज़्यादा रहेगा तो उसका एक्सपांशन ज़्यादा रहेगा. फॉर एग्जाम्पल, मटेरियल 1 का एक्सपांशन क्या है? मटेरियल 2 से ज़्यादा है, मटेरियल 2 से ज़्यादा है, तो यहाँ पे एक्सपांशन इन बार 1 इज़ हायर देन द एक्सपांशन इन बार 2. तो बार 1 का एक्सपांशन ज़्यादा रहेगा बार 2 से. ठीक है, तो यहाँ पे हमने मटेरियल 1 कंसिडर किया है जिसका एक्सपांशन एज कम्पेयर टू सेकंड मटेरियल, ये मटेरियल 1 है, ये मटेरियल 2 है, तो यहाँ पे क्या हुआ है? इसका एक्सपांशन ज़्यादा हुआ है और सेकंड मटेरियल का इतना ही हुआ है. तो यहाँ पे हमने क्या किया है, मटेरियल 1 के लिए जो टोटल एक्सपांशन हुआ है, तो हमने क्या किया है, एल 1 अल्फा टी इन ब्रैकेट, मतलब यहाँ पे आप यहाँ पे लिख सकते हैं एल 1 अल्फा 1 टी लिख सकते हैं. ठीक है, सिमिलरली सेकंड मटेरियल का एक्सपांशन कितना हुआ है? इतना ही हुआ है, एंड इट डिपेंड्स अपॉन द कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन अल्फा 2. अल्फा 2 कम है तो यहाँ पे एक्सपांशन भी कम हो जाएगा, तो यहाँ पे जो थर्मल एक्सपांशन है वो कितना होगा? एल 2 अल्फा 2 टी होगा. ठीक है, देन अब यहाँ पे कंसिडर करेंगे हम, अगर हमने इन दोनों
साइड में, अब यहाँ पे हमने क्या किया है, दोनों साइड में हमने क्या किया है, एक पर्टिकुलर रिस्ट्रिक्शन दे दिया उसके एक्सपांशन के लिए, दोनों बार्स के एक्सपांशन के लिए. तो क्या होगा, व्हाट विल हैपन व्हेन दैट पर्टिकुलर टू बॉडीज आर रिजिडली फिक्स्ड एट इट्स एंड्स, देन द मटेरियल वन विल एक्सपांशन अप टू दिस, सिमिलरली द मटेरियल विल आल्सो, मटेरियल टू विल आल्सो एक्सपांड टू अप टू दिस मटेरियल, ओके, व्हेन व्हेन द टेम्परेचर इज इंक्रीज्ड. नाउ इन दिस केस व्हाट विल हैपन, अल्फा वन इज ग्रेटर देन अल्फा टू, अल्फा वन की वैल्यू अल्फा टू से ज़्यादा है, तो मटेरियल वन के अंदर आप देख रहे हैं यहाँ पे मटेरियल वन तो ज़्यादा एक्सपांड हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मटेरियल वन एक्सपांशन ज़्यादा हुआ है, मतलब ये जो मटेरियल वन से ज़्यादा हुआ है इसको हम क्या कहेंगे, मैकेनिकल डिफॉर्मेशन, और उसको भी हम क्या करते हैं डेल्टा एल एम से क्या करते हैं, वन एम, दैट इज मैकेनिकल डिफॉर्मेशन हो रहा है. तो मैकेनिकल डिफॉर्मेशन किस तरह से फाइंड आउट करते हैं हम, पी एल वन अपॉन ए वन ई वन, ठीक है. अब यहाँ पे क्या होगा, कौन से टाइप के टेम्परेचर प्रोसेस या कौन से टाइप के स्ट्रेसेस यहाँ पे डेवलप हो जाएंगे, टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो यहाँ पे क्या होगा, अब ये पर्टिकुलर फिक्स्ड एंड से बाहर जा रहा है तो उसको रेजिस्ट करने के लिए यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, एक कॉम्प्रेसिव फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे कॉम्प्रेसिव फोर्स ऑटोमेटिकली अप्लाई होगा. दैट मीन्स इन मटेरियल वन विच टाइप ऑफ स्ट्रेसेस विल डेवलप, कॉम्प्रेसिव, ओके, एंड इन दिस केस द एक्सपांशन, फ्री एक्सपांशन इतना ही हो रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से ये टोटल एक्सपांशन फिर से क्या होगा, इंक्रीज होने को देखेगा, मतलब यहाँ पे क्या होगा, मटेरियल को खींचा जाएगा, मटेरियल अपने आप खींचा जाएगा क्योंकि दोनों मटेरियल एक से कनेक्टेड हैं, तो क्या हुआ, खींचा जाएगा, तो यहाँ पे जो स्ट्रेसेस डेवलप हो गए उसको क्या होगा, टेंसाइल, मतलब यहाँ पे मटेरियल वन पे कॉम्प्रेसिव फोर्स रेजिस्ट करेगा और मटेरियल टू को टेंसाइल फोर्स यहाँ पे क्या करेगा, बाहर खींचने की कोशिश करेगा. तो यहाँ पे मटेरियल वन में कॉम्प्रेसिव स्ट्रेसेस डेवलप हो गए और मटेरियल टू में टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप हो गए, गॉट इट. सो इस फिगर के अंदर आप देख सकते हैं अगर दोनों एंड हमने फिक्स कर दिए तो यहाँ पे टोटल लेंथ जो होगी, टोटल डिफॉर्मेशन जो होगा वो डेल्टा एल ही रहेगा, ठीक है. इफ़ बोथ द एंड्स आर फिक्स्ड इन सच अ केस व्हाट विल हैपन, द डेल्टा एल वन, दैट इज द चेंज इन लेंथ फॉर, दैट इज टोटल डिफॉर्मेशन. टोटल डिफॉर्मेशन मीन्स मैकेनिकल एज वेल एज थर्मल, यहाँ पे फ्री एक्सपांशन भी कंसिडर किया जाएगा और मैकेनिकल भी कंसिडर किया जाएगा, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं एल वन अल्फा वन टी वो थर्मल एक्सपांशन है और यहाँ पे आप देख सकते हैं P L1 A1 E1 ये मैकेनिकल एक्सपांशन है, तो वहाँ पे दोनों का एडिशन या समेशन हो जाएगा, एडिशन होगा या सब्ट्रैक्शन होगा डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशन, ठीक है. तो यहाँ पे क्या होगा, व्हेन बोथ एंड्स आर फिक्स्ड व्हाट विल हैपन, व्हेन बोथ एंड्स ऑफ कंपोजिट पार्ट्स फिक्स्ड एंड इट इज सब्जेक्टेड टू टेम्परेचर चेंज, राइज और फॉल, अगर दोनों एंड फिक्स्ड रहेंगे और टेम्परेचर चेंज होगा, राइज होगा, ज़्यादा होगा या कम हो जाएगा, इन केस में एक्चुअल एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन हर एक मटेरियल में हो जाएगा और वो रहता है मस्ट बी द सेम. याद रखे इन अ कॉम्पोजिट बार्स वेन इट इज़ टोटली फिक्स्ड फ्रॉम बोथ एंड्स व्हाट विल हैपन एंड इफ द टेम्परेचर चेंज, इफ देर इज टेम्परेचर चेंज व्हाट विल हैपन, एक्चुअल एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा, सेम होगा, ठीक है. तो हम यहाँ पे इक्वेशन ऑफ कंपैटिबिलिटी का इस्तेमाल करेंगे, सेम होगा मतलब डेल्टा एल वन फॉर इज इक्वल टू डेल्टा एल टू, मटेरियल वन का और मटेरियल टू का दोनों का एक्सपांशन यहाँ पे सेम है, ठीक है. तो ये टोटल डिफॉर्मेशन है, तो टोटल डिफॉर्मेशन हमने क्या किया, मटेरियल वन के लिए यहाँ पे लिखा और मटेरियल टू के लिए यहाँ पे लिखा, ठीक है. तो याद रखें सबसे पहली चीज़ एल अल्फा टी, मतलब यहाँ पे हम एल वन अल्फा वन टी भी लिख सकते हैं, एल अल्फा टी माइनस पी एल अपॉन ए ई, अगर आपने डायग्रामेटिकली देखा तो यहाँ पे क्या हो रहा है, टोटल डेल्टा एल हम सिर्फ यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं मटेरियल वन के लिए, तो यहाँ पे क्या होगा, ये टोटल कितना होगा, ये टोटल एल वन अल्फा वन टी है, तो यहाँ से ये माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे कॉम्प्रेसिव स्ट्रेसेस डेवलप हो रहे हैं, ठीक है. और यहाँ पे क्या होगा, इसको हमको ऐड करना पड़ेगा मटेरियल टू के लिए, दैट इज़ पी एल टू ए टू ई टू, इसके लिए ऐड करना पड़ेगा मटेरियल टू के लिए, ठीक है. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं
एल अल्फा टी माइनस, ये माइनस क्यों आ गया, क्योंकि यहाँ पे हमने कॉम्प्रेसिव स्ट्रेसेस को कंसिडर किया है। याद रखे मटेरियल का एक्सपांशन दैट इज़ अ लीनियर एक्सपांशन, कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन अगर पर्टिकुलर मटेरियल का ज़्यादा रहेगा, दो मटेरियल दिए गए हैं लेकिन मटेरियल ऑफ एक्सपांशन, फॉर एग्जांपल अल्फा वन मटेरियल वन का एक्सपांशन लीनियर ऑफ कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन मैक्सिमम है अल्फा टू से, तो यहाँ पे इस केस में क्या होगा, कॉम्प्रेसिव स्ट्रेसेस डेवलप होंगे, तो मैकेनिकल डिफॉर्मेशन वहाँ पे कॉम्प्रेसिव नेचर का रहेगा, ठीक है। अब सेकंड केस में क्या है, टेंसाइल है, तो यहाँ पे क्या होगा, सेकंड केस में पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो रिमेंबर दिस थिंग, इफ अल्फा वन या मे बी अल्फा टू रहेगा, तो अगर अल्फा टू रहेगा तो यहाँ पे माइनस आएगा, ठीक है। तो सिमिलरली एल वन अल्फा वन टी माइनस पी एल वन अपॉन ए वन ई वन इज इक्वल टू एल टू अल्फा टू टी प्लस पी एल टू अपॉन ए टू ई टू। याद रखे पी बिकम्स सेम फॉर बोथ साइड्स, फिक्स एंड के लिए रेजिस्टिंग जो फोर्स रहता है वो दोनों साइड से सेम होता है, इसलिए यहाँ पे हमने पी कॉन्स्टेंट रख दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखे ये जो केस है, ये जो फॉर्मूला अप्लाई हुआ है वो अल्फा वन ग्रेटर देन अल्फा टू है, इसलिए हुआ है। अगर अल्फा टू ग्रेटर देन अल्फा वन रहेगा तो यहाँ पे प्लस आ सकता है और यहाँ पे माइनस आ सकता है, गॉट इट। तो यहाँ पे याद रखे एक नोटिफिकेशन दिया है मैंने, द मटेरियल हैविंग लार्जर वैल्यू ऑफ अल्फा विल सब्जेक्ट टू कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस। जिस मटेरियल का कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन ज़्यादा रहेगा वो मटेरियल कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस में आ जाएगा, ठीक है। सो द टर्म पी एल अपॉन ए ई, मतलब पी एल अपॉन ए ई की जो टर्म है इस टर्म केस में नेगेटिव कंसिडर की जाएगी, ये इसको ध्यान रखे। सो इन शॉर्ट L1 अल्फा वन टी प्लस माइनस पी एल वन अपॉन ए वन ई वन इज इक्वल टू एल टू अल्फा टू प्लस टी प्लस माइनस पी एल टू अपॉन ए टू ई टू, ये सेकंड इक्वेशन है। प्लस माइनस कंडीशन के ऊपर डिपेंड है, अल्फा वन अगर मैक्सिमम रहेगा तो यहाँ की टर्म माइनस आ सकती है, अगर अल्फा टू मैक्सिमम रहेगा तो यहाँ की टर्म माइनस आ सकती है, ठीक है। तो इन शॉर्ट में अगर देखा जाएगा लास्ट टर्म में, तो अगर हमें पता है कि P by A1 and P by A2 स्ट्रेस हम कैलकुलेट करते हैं, तो स्ट्रेस वन दैट इज सिग्मा वन, ये टर्म ऐसे भी लिख सकते हैं हम, एल वन अल्फा वन टी माइनस सिग्मा वन एल वन अपॉन ई वन इज इक्वल टू एल टू अल्फा टू टी प्लस माइनस, वी कैन सी हियर प्लस माइनस, यहाँ पे प्लस माइनस हो सकता है, प्लस माइनस सिग्मा टू एल टू अपॉन ई टू, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर थ्री है। नाउ अब फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, यहाँ पे अगर देखा जाए इक्वेशन नंबर ये है, इसी को हमने कंसिडर किया है। फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन लिख के लिया वहाँ पे, तो व्हाट विल हैपन, तो हम थोड़ा सा इसको टर्म्स को रीअरेंज करेंगे, तो ये टर्म जो है अगर राइट साइड में गई तो पॉजिटिव हो जाएगी, तो हमने डायरेक्टली इसको लेफ्ट में ले लिया एज इट इज़, और ये टर्म जो है यहाँ वाली, ये वाली टर्म है इधर जाने के बाद माइनस हो जाएगी, तो इसको हमने क्या किया राइट साइड में ले लिया फॉर द सिंपल कैलकुलेशन। देन P इज़ कॉन्स्टेंट है आउटसाइड ले लिया उसको, यहाँ पे T कॉन्स्टेंट है उसको आउटसाइड ले लिया, ठीक है। यहाँ पे देखना कंडीशन है अल्फा वन ग्रेटर देन अल्फा टू, तो ये वाली टर्म अगर डायरेक्टली हमको फाइंड आउट करना है P की वैल्यू, तो हम इस फॉर्मूले से डायरेक्टली कैलकुलेट कर सकते हैं, T इंटू ब्रैकेट एल वन अल्फा वन माइनस एल टू अल्फा टू डिवाइडेड बाई एल वन अपॉन ए वन ई वन प्लस एल टू अपॉन ए टू ई टू। इस फॉर्मूले को याद रखें डायरेक्टली हमको P फाइंड आउट करना है। तो नेक्स्ट, तो यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल अगर लेंथ ऑफ बार्स सेम रहेंगी, मतलब दोनों बार की लेंथ सेम रहेगी, तो यहाँ इस केस में L1 L2 इज इक्वल टू L रहेगा, तो इस केस में एग्जांपल जो इक्वेशन जो यहाँ पे दिया है इक्वेशन फोर बिकम्स आएगा P इज इक्वल टू T, यहाँ पे L कंसिडर किया है हमने पूरा, तो इस केस में L आउटसाइड में आएगा, इस केस में भी L आउटसाइड में आएगा, तो लास्ट में एक फॉर्मूला बनेगा, If L is same for both the section, then P becomes T into bracket alpha 1 minus alpha 2 divided by 1 upon A1 E1 plus 1 upon A2 E2. Okay? So, this formula can be used for finding the load exerted by fixed end supports when length of that bars is same. Got it? So, remember these two formulae. If the length is same, and if the length is different, for different you can use this formula,
okay, and if the length is same, then you can use this formula. Okay, now with the help of this formula you can calculate the load, and with the help of load you can calculate the stress in bar 1 P upon A1 and stress in bar 2 P upon A2 directly. Okay, and you know if the expansion happen, now in this case stress 1 up bar, if agar a coefficient of expansion bar 1 ka maximum rahega, coefficient of linear expansion 2 se, to yahan pe stress 1 compressive aayega, ठीक है, नेचर ऑफ स्ट्रेस कॉम्प्रेसिव आएगा और अल्फा टू का टेंसाइल आएगा. ओके, रिमेंबर दिस थिंग. ओके, और वाइस वर्सा, इफ अल्फा टू ग्रेटर देन अल्फा वन रहेगा तो व्हाट विल हैपन, अल्फा सिग्मा टू दैट इज टेंसाइल स्ट्रेस फॉर बार बार वन कॉम्प्रेसिव में आएगा और सिग्मा वन टेंसाइल में आएगा. ओके, रिमेंबर दिस थिंग्स. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड ऑल सच इंफॉर्मेशन वेरी वेल. सो use these things for the calculations of the examples. Thank you.